बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? ठीक है। ये देखें, आज मैं सालन बनाने लगी हूँ शकरखंडी का। ये देखें, मैंने कश किया है। ये अदरक लहसुन है, इनको मैं पीसूँगी। ये देखें, ये टमाटर है। ये देखें गाइस, मैंने प्याजों में घी डाल के इनको पिंक करूँगी। ये देखें गाइस, मैंने शकरखंडी को छील लिया है, इनको अच्छे से धो लिया है। ये देखें गाइस, प्याज हो गए पिंक। अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालने लगी हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अब इनको मैं पिंक करूँगी। ये देखें गाइस, अदरक लहसुन का पेस्ट भी पिंक हो गया। अब इनमें मैं टमाटर डाल रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, ये देखें, मैंने शकरखंडी भी काट लिया। इसके पीस थोड़े से मोटे काटे हैं, ये जल्दी गल जाती है ना। ये देखें गाइस, ये नमक मिर्च ज़ीरा अजवाइन ये डालने लगी हूँ। ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल्दी भी है, ये डाल के अच्छे से मिक्स करके भूनूँगी। ये भूनकर फिर इसमें दही डालूँगी। ये देखें गाइस, ये चम्मच के साथ मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया है दही को। अब ये मैं डालने लगी हूँ दही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने दही भी भून लिया। ये देखें, अब इसमें पिसा हुआ धनिया थोड़ा से डाल रही हूँ। ये देखें, ये डाल के अब मैं शकरखंडी दूध में डालूँगी। ये देखें गाइस, मैंने शकरखंडी डाल दी है। इसमें हल्का सा पानी डालूँगी, तकरीबन आधा गिलास। ये उसमें गल जाएगी जल्दी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह, देखिए माशाल्लाह कितना खूबसूरत लग रहा है सालन। जब शकरखंडी गल जाएगी ना, फिर आपको दिखाती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें मैंने सालन तैयार कर लिया है। हमारी वीडियो पूरी देखा करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ठीक है, ये आप लोगों का छोटा सा प्यार होगा। हमारी वीडियो देखा करें।